Welcome to our YouTube channel program, Guru Mantra, Siksha Ka Granth. If in any way this channel is helping you, agar kisi bhi tarike se aapko is channel se help mil rahi hai, please subscribe, share and like our videos. Jitna ho sake, aap in videos ko share kijiye, like kijiye, so that you too can make your contribution in this free education mission. Jitni bhi videos aaj tak is channel par uploaded hain, that are free of cost. You can view them, you can learn from them, you can download them for free. So by sharing and liking, you too can make your contribution. For official page of Guru Mantra, please visit the address that is given below. This is the address for my Facebook official web page. You can text me here, you can post your queries here, for sure I will answer them. Jaise hi mujhe time milega, obviously I will answer them for sure. This is the address for website of Guru Mantra, where many ebooks are there, foreign authors ki standard ebooks and Indian authors ki standard ebooks jo hai yahan pe present hai. You can download them easily, PDF format mein jo hai present hai. You can download them for free. Today we will study about types of error in statistics. Alright, basically there are four types of error in stats, and in this video we will particularly discuss about type 1 error and type 2 error. Alright, starting with the very first one, type 1 error. Type 1 error kya kehta hai? That there is a rejection of a null hypothesis that is actually true. Ye iski core definition jo hai type 1 error ki de jati hai. Second, type 2 error. No rejection if a null hypothesis is false. Even if a null hypothesis is false. ये तो दो statements हैं. But to understand the things in a better way, हम क्या करेंगे? सबसे पहले हम समझने की कोशिश करेंगे कि hypothesis क्या होता है. अब इसके साथ जो एक word add on हो गया, that is null. ये क्या कहना चाह रहा है? ये चीज़ जब हमें समझ में आएगी, ये term जब हमें समझ में आएगी, तभी हमें full statement जो है अच्छे से समझ में आएगी. Alright, first one is what hypothesis. Hypothesis को अगर मैं बिल्कुल literal हिंदी में कहूँ तो it's like धारणा, परिकल्पना हम कह सकते हैं, जो मानना होता है लोगों का. ये hypothesis is a theory based on insufficient evidence that lends itself to further testing and experimentation. ये हाइपोथेसिस क्या है? एक तरीके की धारणा है, एक तरीके की थ्योरी है, जो कि किस पे बेस्ड है? इनसफिशिएंट एविडेंस, यानी कि पूरे प्रूफ नहीं है उसके लिए. एक थिंकिंग में, मेंटल अगर हम उसमें कहें, मेंटल थिंकिंग में जो है एक तरीके की धारणा है, क्योंकि उसके लिए सफिशिएंट प्रूफ नहीं है. अब किसी चीज़ के लिए सफिशिएंट प्रूफ नहीं है, एविडेंस नहीं है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं? फर्दर टेस्टिंग करते हैं या एक्सपेरिमेंटेशन करते हैं, जिससे एट लास्ट आकर हमें पता चलता है कि जो हाइपोथेसिस थी वो ट्रू थी या फॉल्स थी. फाइन, ये तो हो गई हाइपोथेसिस की बात. अब इसके आगे एक वर्ड जुड़ गया, दैट इज नल. A null hypothesis is a hypothesis that says there is no statistical significance between the two variables in the hypothesis. Null का अपने आप में ही मतलब होता है zero, null, nothing. It is a hypothesis that the researcher is trying to disprove. Right? एक तरीके का hypothesis है, null hypothesis भी एक तरीके का hypothesis है, जिसको researcher जो है वो disprove करने की कोशिश करते हैं. एग्जाम्पल से समझते हैं. फॉर एग्जाम्पल, यहाँ पे एक लिटिल गर्ल है, वो क्या कर रही है? गार्डनिंग का प्रोसेस कर रही है. राइट, उसका ऐसा मानना है, उसकी ऐसी धारणा है कि अगर मैं प्लांट को अच्छे से फर्टिलाइजर्स दूंगी या फिर और जो पूरे रिसोर्सेज हैं वो प्रोवाइड करूंगी, तो प्लांट जो है वो अच्छे से ग्रो करेगा. राइट, उसने अपनी इस धारणा को सही प्रूव करने के लिए क्या किया? कुछ दिनों तक लगातार पौधे को पानी दिया.
तो एट लास्ट क्या हुआ, उसने देखा पौधा बहुत अच्छे से, प्लांट जो है बहुत अच्छे से ग्रो किया, तो उसका जो धारणा थी, उसकी जो धारणा थी, परिकल्पना थी, हाइपोथेसिस थी, वो लास्ट में ट्रू जो है वो प्रूफ हुई। फाइन, ये तो हो गई हाइपोथेसिस की बात। अब अगर हम नल हाइपोथेसिस का केस लें तो उसमें क्या है, यहाँ पर बोल रहे हैं देर इज नो स्टैटिस्टिकल सिग्निफिकेंस बिटवीन द टू वेरिएबल्स। अब यहाँ हम अगर वेरिएबल्स की बात करें तो बहुत सिंपल लैंग्वेज है, हमने प्लांट का एग्जाम्पल लिया है, तो हमने जो दो चीज़ें मैचअप करने की कोशिश की है वो क्या किया है कि एक तो फर्टिलाइजर्स या रिसोर्सेज ले लीजिए और एक प्लांट ग्रोथ ले लीजिए, ये दो पैरामीटर्स को हमने मैचअप करने की कोशिश की है। नल हाइपोथेसिस के अकॉर्डिंग क्या होता है कि इन दोनों में कोई रिलेशनशिप या सिग्निफिकेंस जो है कनेक्शन नहीं है, और इसी हाइपोथेसिस को कि सिग्निफिकेंस कनेक्शन है या नहीं है जो रिसर्चर है वो डिसप्रूव करने की कोशिश करता है, राइट? तो आई होप आपको ये चीज़ अच्छे से समझ में आ चुकी होगी, बिकॉज ये समझ में आएगा तभी आगे चीज़ें जो है एरर की जो कहानी है वो अच्छे से आप समझ पाएंगे। ऑलराइट, अब मैं थोड़ा और अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करती हूँ, कुछ और चीज़ें भी ऐड ऑन होंगी इसमें। द फर्स्ट काइंड ऑफ एरर दैट इज टाइप वन एरर इज पॉसिबल दैट इज पॉसिबल इन्वॉल्व्स अ रिजेक्शन ऑफ अ नल हाइपोथेसिस दैट इज एक्चुअली ट्रू। चीज़ें जो हैं असल में ट्रू है, बट स्टिल जब हमने डेटा सेट का फाइनल कॉन्क्लूशन निकाला हमने वो चीज़ें रिजेक्ट कर दी। पूरा जो मैनुअल प्रोसेस हुआ, जो पूरा एक्सपेरिमेंटेशन का प्रोसेस हुआ, अगर सही चीज़ें होते हुए भी वो रिजेक्ट हो गई तो इससे जो एरर अराइज होगा वो कौन सा एरर कहलाएगा, टाइप वन एरर। अब एक और चीज़ जो आपको याद रखनी है वो क्या, दैट अल्फा इज़ द मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी दैट वी हैव इन अ टाइप वन एरर। फॉर अ 95% कॉन्फिडेंस लेवल द वैल्यू ऑफ अल्फा इज़ वॉट 0.05। This means that there is a 5% probability that we will reject a true null hypothesis. अब जब हम लार्ज डेटा सेट्स पढ़ते हैं, स्टार्ट्स में क्या है, डेटा सेट्स को ही हम स्टडी कर रहे हैं, इस तरीके से पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन हम उसकी दे रहे हैं, एक डेटा सेट का पूरा हम जो है एक पूरा एक तरीके से पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन कि कंप्लीट जो डेटा सेट है वो क्या कहना चाह रहा है, बिकॉज उसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड हैं और हमें उनकी कंसाइज पिक्चर रिप्रेजेंट करनी है, राइट? तो उस केस में हम प्रोबेबिलिटी पैरामीटर का बहुत हेल्प लेते हैं। टाइप वन एरर में अल्फा जो अल्फा लेटर जो है वो डिनोट करता है मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी को, और ये वैल्यूज जो है वो आपको याद रखनी है। इनफैक्ट ये डायरेक्ट क्वेश्चन जो है आईसीएमआर एग्जाम में आया हुआ है। नेक्स्ट इज व्हाट, टाइप टू एरर दैट इज द अदर काइंड ऑफ एरर दैट इज पॉसिबल अकर्स व्हेन वी डू नॉट रिजेक्ट अ नल हाइपोथेसिस दैट इज फॉल्स। चीज़ें गलत हैं, पूरा जो डेटा सेट है उसमें जो फाइनल आउटकम निकल कर आया वो क्या कह रहा है कि चीज़ें जो है इसमें गलत है, बट स्टिल हमने क्या करा, उसको रिजेक्ट नहीं किया, एक्सेप्ट कर लिया, मीन्स वी एक्सेप्ट इट, राइट? तो इस तरीके से जो एरर अराइज होता है, चीज़ें गलत थी हमने उसको एक्सेप्ट कर लिया तो एरर आएगा बिकॉज दोनों चीज़ें मिसमैच हो गई, फाइन। तो इस तरीके से जो एरर अराइज होगा दैट विल बी टाइप टू एरर। And the probability of a type 2 error is given by the Greek letter beta, alpha beta. This number is related to the power or sensitivity of the hypothesis test denoted by 1 minus beta. ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है कि probability का जो है letter क्या होता है और उससे related values जो है वो क्या होती है। और अच्छे से समझाने की कोशिश करती हूँ मैं आपको। देखिए, पॉसिबल हाइपोथेसिस टेस्ट आउटकम्स, कोई एक हाइपोथेसिस थी, डेटा सेट था उसका जो है आउटकम आया, फाइन। अब आउटकम जो आया उसमें हमने एक फाइनल डिसीजन लिया, फाइनल एक कॉन्क्लूजन लिया, अब वो डिसीजन या तो एक्सेप्ट होगा या रिजेक्ट होगा, दो ही चीज़ें, दो ही पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। अब एच नॉट इज ट्रू मीन्स नल हाइपोथेसिस जो था वो ट्रू था, राइट? और हमने उस नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लिया, मींस हमारा जो फाइनल डिसीजन आया वो करेक्ट था, पूरे डेटा सेट में जो हमने स्टडी किया, एक्सपेरिमेंटेशन प्रोसेस था उसका
फाइनल आउटकम ट्रू आया और हमने ट्रू ही जो है उसको एक्सेप्ट किया, तो ये क्या हुआ, करेक्ट डिसीजन हुआ। बट अगर उस ट्रू चीज़ को, उस सही चीज़ को हमने रिजेक्ट कर दिया, नल हाइपोथेसिस को हमने रिजेक्ट कर दिया, तो एक एरर अराइज हो जाएगा जिसको हम क्या कहेंगे, टाइप वन एरर। इस केस में प्रोबेबिलिटी होगी अल्फा, और अगर हम एक्सेप्ट कर लेते हैं तो उस केस में प्रोबेबिलिटी होगी 1 - अल्फा। सेकेंड केस, अब यहाँ क्या था, जो पॉसिबल हाइपोथेसिस टेस्ट आउटकम था उसके अकॉर्डिंग नल हाइपोथेसिस जो था वो हमारा आया फॉल्स। फाइन, फॉल्स था, बट गलत होते हुए भी हमने उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया, तो उससे हमारा जो एरर अराइज हुआ वो कौन सा हुआ, टाइप टू एरर। फाइन, और इस केस में प्रोबेबिलिटी किससे रिप्रेजेंट होगी, बीटा से। फाइन, और अगर हमने उस नल हाइपोथेसिस जो कि गलत आया था आउटकम में उसको हमने रिजेक्ट कर दिया, गलत चीज़ को हमने रिजेक्ट कर दिया, गलत थी वो चीज़, तो इस केस में हमारा करेक्ट डिसीजन हुआ और कोई भी एरर जो है वो नहीं आएगा। इस केस में प्रोबेबिलिटी क्या होगी, 1 - बीटा। एक और एग्जांपल से आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। देखिए, ड्रग है, ड्रग दवाई है। फाइन, अब रियलिटी में रियलिटी केस दे रखे हैं यहाँ पे, ड्रग इज़ इफेक्टिव, ड्रग इज़ नॉट इफेक्टिव, दो ही केस हो सकते हैं, या तो फ़ायदा कर रही है या फिर नहीं कर रही। अब यहाँ पर क्या था, नल हाइपोथेसिस ने जो था, नल हाइपोथेसिस जो पूरा आउटकम आया हमारा हाइपोथेसिस का, उसने उसके अकॉर्डिंग क्या हमारा आउटकम था कि ड्रग जो है वो इफेक्टिव है, फ़ायदेमंद है, ड्रग इफेक्टिव है, दोनों चीज़ें मैचअप है, करेक्ट डिसीजन है। फाइन, ड्रग इफेक्टिव थी बट स्टिल हमने उस चीज़ को नहीं माना, राइट, हमने क्या कहा कि ड्रग इफेक्टिव नहीं है, तो इस तरीके से जो एरर अराइज हुआ वो टाइप वन एरर था, बट एक्चुअल में क्या था, ड्रग इफेक्टिव 3, तो हमने नल हाइपोथेसिस को जो कि ट्रू था वो हमने रिजेक्ट कर दिया। अब यहाँ पर क्या सेकेंड केस था कि जो पूरा आउटकम निकल कर आया हाइपोथेसिस का, उसमें ड्रग जो थी इजंट इफेक्टिव, फायदेमंद नहीं है, हार्मफुल है, बट जो जो पूरी और स्टडी हुई, राइट, और फाइनल और पूरा जो है मैनुअल डेटा सेट्स जो है हमने कंपेयर किया, स्टडी किया, फाइनल एक्सपेरिमेंटेशन किया, और ये माना, अंत में आके हमने माना ये कि ड्रग इफेक्टिव है, गलत चीज़ जो थी उसको हमने सही मान लिया, तो इससे जो एरर आया दैट इज़ व्हाट, टाइप टू एरर। फाइन, ड्रग यहाँ इफेक्टिव नहीं थी, है भी नहीं, ड्रग इज़ नॉट इफेक्टिव, दोनों चीज़ें मैच ऑन है, मीन्स एट लास्ट जो हम डिसीजन पे पहुँचे, एट लास्ट जो डिसीजन आया दैट इज़ करेक्ट डिसीजन। आई होप आई मेक द थिंग्स वेरी क्लियर टू यू, जितना अच्छे से मैं आपको समझाने की कोशिश कर सकती थी मैंने उतने अच्छे से आपको समझाया है। Alright, these are somewhat practice questions you can try it on your own. 1 - अल्फा is the probability of what? ये आपको solve करना है. Second is what? If we reject the null hypothesis, we might be making what? ये आपको try करना इस question को solve करने की. Alright, next is what? The critical value for test statistic is determined from. ये आपको थोड़ा सा अपना mind लगाना है, करना है, और बहुत easy है इसको solve करने की कोशिश करना। और भी चीज़ें आएंगी इसमें, alternative hypothesis, null hypothesis, इनको भी समझने की कोशिश करना कि what these terms are representing. Alright, this one is the fourth question. If a mechanic looks at your car engine and says nothing is wrong, but when you leave the garage, your car breaks down, what kind of error did the mechanic made? Type 1, 2, 3 or none of the above. Now only two errors are remaining, type 3 error and type 4 error. I will discuss those error too in the upcoming part. Till then, जितने भी क्वेश्चंस आपको एरर से रिलेटेड मिलते हैं, स्टार्ट्स में एरर से रिलेटेड मिलते हैं, प्लीज़ गो फॉर दोज क्वेश्चन, एंड इसको आपको बार बार रिपीट करके अपने माइंड में मेमोराइज करना पड़ेगा चीज़ों को, लिख लिख कर याद करना स्टेटमेंट्स को, डायरेक्ट स्टेटमेंट्स उठ कर आ जाती हैं, ऑप्शंस दिए हुए होते हैं, जितनी बार आप रिवाइज करोगे, मेमोराइज करोगे चीज़ों को, यू विल अंडरस्टैंड द थिंग्स इन अ बेटर वे।
Alright, one more thing I would like to say. Do post your answers in the comment box below to know whether you are right or wrong. To check your preparation level, definitely I will answer all the questions too in the comment box. But after some time, after getting your comments, after analyzing whether you people are right or making some mistakes. So please go for it. Thank you so much and good luck. If in any way this channel is helping you, agar kisi bhi tarike se aapko is channel se help mil rahi hai, please subscribe, share and like our videos. Jitna ho sake aap in videos ko share kijiye, like kijiye, so that you too can make your contribution in this free education mission. Jitni bhi videos aaj tak is channel par uploaded hain, that are free of cost. You can view them, you can learn from them, you can download them for free. So by sharing and liking, you too can make your contribution. For official page of Guru Mantra, please visit the address that is given below. This is the address for my Facebook official web page. You can text me here, you can post your queries here. For sure, I will answer them. जैसे ही मुझे time मिलेगा, obviously I will answer them for sure. This is the address for website of Guru Mantra, where many e-books are there. Foreign authors की standard e-books and Indian authors की standard e-books जो हैं यहाँ पे present हैं. You can download them easily. PDF format में जो हैं present हैं. You can download them for free. Thanks for watching our video. To subscribe on our channel, please press the subscribe button given below the video. And for regular updates and notification, don't forget to press the bell icon. For more information, query, do like my Facebook page and the link is given below. Thank you so much, guys. God bless you. Bye-bye. Take care.